अगर किसी लड़की ने मुझे पटाने की कोशिश की तो कामयाबी उसके कदम चूमेगी। लड़कियों सच सच बताना, बर्तन किस स्पीड में मांजती हो? 3G, 4G, 5G? आपकी तारीफ में क्या कहे दोस्त, आप तो तारीफ के काबिल ही नहीं। बर्तन घसना भी होगा, कपड़ा धोना भी होगा, चाय बनाना भी होगा, खाना पकाना भी होगा। सुबह शाम घर में झाड़ू पोछा करेगा जो भी शादी करेगा। यार, लड़कियों की भी कितनी मस्त जिंदगी है ना। क्यों? ना दिमाग ना टेंशन। दिल कर रहा है किसी को परेशान करूं, लेकिन पता नहीं चल रहा सुकून से जी कौन रहा है। हाँ। और बताओ कैसी हो? मैं ठीक हूँ डॉक्टर। तो फिर आई क्यों? और मैं शादियों में इसलिए नहीं जाता कहीं मैं दुल्हन को पसंद ना आ जाऊं। यार मुझे एक बीमारी हो गई है। मेरे घर वाले मेरी मुंह पे मेरी बेइज्जती कर रहे हैं और मुझे ना महसूस नहीं हो रहा भाई। जायकातुल मौत। बच्चों पढ़ लिख लोगे तो बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमोगे, तो सर फिर आप क्यों रिक्शे में आते हैं? समर वीडियो बनती पई है। हाँ बनती पई है। गाना गाना बाद ही दूर पट्टिया।